ये हम इस मशीन हमने डिसमेंटल की है। ये मशीन हमारी मशीन है, ये हमारी इंडोर यूनिट है। अभी हम बाहर का पाइपिंग देखें, पहले इन्होंने इंस्टॉलेशन करवाया है। ये पाइपिंग देखिए ऐसे हवा में लटक के आई। आप इसको नीट एंड क्लीन करते हैं। चलिए अभी बने रहिए वीडियो में।